हेलो फ्रेंड्स, आपका इमेजिन पॉइंट में स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान ही चुके होंगे कि इलाहाबाद हाई कोर्ट के सभी पोस्टों के रिजल्ट आ चुके हैं, सभी पोस्ट कोडों के भी रिजल्ट आ चुके हैं। तो बहुत से बच्चों को प्रॉब्लम है कि उनके एडमिट कार्ड खो गए हैं और रोल नंबर कैसे प्राप्त करें। तो उसका तरीका ये है कि आप इलाहाबाद हाई कोर्ट की ओरिजिनल वेबसाइट खोलिए, जैसा कि आपके सामने खुला है, स्क्रीन पे देख सकते हैं। फिर यहाँ पे आप जाइएगा वेब डायरी पर, आइटम 22 पर, रिक्रूटमेंट पर, और सिविल कोड की कोई सी भी जो लिंक हो, कोई भी लिंक, जैसे कि आपको सामने दिखाई पड़ेगी, ये आपकी रिवाइज्ड शायद आंसर की वाली है। कोई भी हो, सिविल कोड की होनी चाहिए बस। देखते हैं, ये वाली नहीं, क्यों इसमें तो वो दिया है। जैसे ये है, ये आपकी रिवाइज्ड आंसर की वाली लिंक है। तो ये लिंक है, यहाँ पे आप जाइए। तो इसमें देखिए, आप अपना फॉरगेट टू नंबर, एप्लीकेशन प्रिंट, एप्लीकेशन स्टेटस सब जान सकते हैं कि आपने जूनियर असिस्टेंट और पर अप्रेंटिस दोनों पे लगाए हैं कि नहीं लगाए हैं। अपना रोल नंबर दे सकते हैं और एप्लीकेशन प्रिंट अभी भी आप कर सकते हैं। और आप अपने एप्लीकेशन का प्रिंट जरूर करके रख लीजिएगा, क्योंकि आपका डॉक्यूमेंटेशन के टाइम पे मांगा जाता है ज़्यादातर। तो ये है। और इसके बाद दूसरी बात यह है कि जो कैंडिडेट पास हो गए हैं, अब वो टाइपिंग की तैयारी कर रहे होंगे। तो कुछ मैं टाइपिंग के बारे में आपको नॉलेज बताना चाहूँगा कि टाइपिंग कैसे होती, क्योंकि मैंने खुद फास्ट ट्रैक कोड की टाइपिंग दी थी, जो कॉन्ट्रेक्चुअल वाली थी। तो उसमें क्या हुआ था कि आप जानते होंगे कि 5 दिन पहले ही चेंज कर दिया गया रेमिंगटन गिल। तो उसमें तो तो जो आपकी टाइपिंग होगी, सबसे पहले टाइपिंग आपकी कंप्यूटर पे होगी और आपके सामने मॉनिटर आएगा। आपकी स्पीड नहीं लिख के आएगी, आपके जो स्टॉक वर्ड होते हैं वो लिख के आएंगे। तो आप उसको 5 से भाग करके अपनी टाइपिंग निकाल लीजिएगा कितने हैं। तो जैसे कि आप टाइपिंग तुरंत ख़त्म होगी, स्टॉक वर्ड लिख के आ जाएंगे, आप तुरंत नोट कर लीजिएगा, नहीं तो तुरंत चले जाते हैं। और उसके बाद बची है कि टाइपिंग कैसे होती है। तो टाइपिंग पहले आपकी इंग्लिश में होगी, उससे पहले आपको 10 मिनट का डेमो मिलेगा। आप देख सकते हैं करके कि कैसे हो रही टाइपिंग। आपको डेमो मिलेगा सिस्टम पे। और उसके बाद 5 मिनट का इंग्लिश के बाद 5 मिनट का रेस्ट मिलेगा। फिर आपकी हिंदी की टाइपिंग होगी, और हिंदी की टाइपिंग के पहले भी आपको डेमो मिलेगा 10 मिनट का। और इसमें टाइपिंग में सभी प्रकार के कीबोर्ड इस्तेमाल होते हैं। मतलब कहने का ये है, हर कंपनी के होते हैं, सोचें आप एचपी का मिल जाएगा, लिनोवो का मिल जाएगा, सेल का नहीं, सभी होते हैं। और वहाँ पे जैसे कि आपकी कीबोर्ड ख़राब होती है तो उनकी शर्त यही होती है कि कीबोर्ड से मतलब उनका सिर्फ ये होता है ख़राब होने से कि अगर कीबोर्ड की कोई बटन काम नहीं कर रही है तो बदलेंगे। आप कहें कि ये हमें नहीं, एच वाला है वो आप हमें दे दिए, हमारे इस पर प्रैक्टिस है, वो नहीं। उनका मतलब होता है सिर्फ अगर सारी बटनें चल रही हों तो आपका कीबोर्ड सही है, बस। जैसे आप सोचे कि छोटी बटन है, ये बड़ी बटन है, ये मेरी आदत नहीं है इसमें चलाने की है, तो ऐसा कुछ नहीं, सभी टाइप के कीबोर्ड होते हैं वहाँ पर, आपको कहीं भी बैठा सकते हैं। तो ये बात हो गई कीबोर्ड टाइपिंग की। नेक्स्ट बात ये है कि अभी आपका रिजल्ट निकला होगा, तो उसमें बहुत से ओबीसी कैंडिडेट हैं जिनका नाम नहीं आया है, और उनकी कट ऑफ बहुत हाई गई है। रिजर्वेशन लेते हैं फिर भी नहीं आया है, और जनरल कैंडिडेट का कम है, उनका फिर भी आ गया है। इसी प्रकार एससी का भी हुआ है, ग्रुप सी डी दोनों में है। तो उसके बारे में यही है कि सुप्रीम कोर्ट ने हाई एक केस गया था कि उसमें एक ओबीसी की कैंडिडेट थी और एक वैकेंसी थी वाणिज्य विभाग में, गुजरात की बात है ये। तो उसमें सुप्रीम कोर्ट में कि उनके नंबर ज़्यादा थे और जनरल कैंडिडेट के नंबर कम थे, फिर भी जनरल कैंडिडेट को नंबर लड़के को नौकरी दी गई थी। तो उन्हें जब केस हुआ था तो सुप्रीम कोर्ट ने का फैसला ये हुआ था कि आपने दोहरा लाभ लिया है, क्योंकि उनकी उम्र थी ज़्यादा और वैकेंसी थी एक, वो थी अनरिजर्व कैटेगरी की, यूआर की थी। तो उसमें जो यूआर की क्वालिफ़िकेशन जो एलिजिबिलिटी होती है, तो उसमें उम्र जो होती है वो कैंडिडेट थी जो ओबीसी की, उनकी उम्र ज़्यादा थी। तो निर्णय ये हुआ था कि आप दोहरा लाभ ले रहे हैं, क्यों, आप अगर उम्र ना होती, आप ना लेते, तो आप फॉर्म भी नहीं भर पाते इसका। तो उसमें इसीलिए
जो जनरल के कैंडिडेट था उनको नौकरी दी गई थी। तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला ये था कि अगर कोई व्यक्ति दोहरा लाभ लेता है तो वह जनरल में नहीं जा सकता है। जैसे कि किसी व्यक्ति की अगर वो जनरल की उम्र भी है उसके पास, जनरल के बराबर वो नंबर लाता है, तो वो जा सकता है। अगर नंबर ज़्यादा लाता है और उम्र जो जनरल के कैंडिडेट की मांगी जाती है उससे ज़्यादा है, तो उसमें नहीं जा सकता है। ये निर्णय हुआ था, पर उसको सब तोड़ मरोड़ के पेश किया गया है। और उसका कुछ मैं आपको थोड़ा सबूत क्या थोड़ा मैं आपको दिखा सकता हूँ कि अभी हाई कोर्ट का खुद एक रिजल्ट आया है, आपने देखा होगा, एएसपी का कुछ ही दिन पहले आया होगा। ये हो गए होंगे शायद 7-8 दिन पहले। तो आपको उसमें आपको दिखा देता हूँ कि इसमें किस प्रकार खुद हाई कोर्ट ने किस प्रकार भर्ती की है, खुद आप देखिए। नेट बहुत स्लो चल रहा है अभी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर तो लिंक खुल नहीं रही है, पर वो डाउनलोड करके रखा है मैंने, ये खुल गई है। तो आप यहाँ से ये देख लीजिए कि जनरल की 20 वैकेंसी हैं, अनरिजर्व कोटा जिसे बोलते हैं यूआर, और ये रिजर्व कैटेगरी होते हैं, जो रिजर्व कोटे होते हैं इनकी ओबीसी की 10, एससी की 8, एसटी की 1, टोटल 39 वैकेंसी हैं। तो इसमें आपको मैं दिखा देता हूँ, मैंने इसका भी डाउनलोड किया है, ये आप भी देख लीजिएगा डाउनलोड करके। तो इसमें जो मेल कैंडिडेट हैं ओबीसी के हैं, उनके बताता हूँ कि वैकेंसी 10 थी, पर ओबीसी के मेल कैंडिडेट हुए हैं 12 इसमें सिलेक्ट। तो 10 हैं तो 12 का सिलेक्ट हुए, इसका मतलब कहीं ना कहीं रिजर्वेशन मिला है। और जो मेल जनरल के हैं वो हैं शायद 16 करीबन हैं, देख लीजिए गिन के। और उसके बाद जो ओबीसी के ये 12 सिलेक्ट हुए हैं, सिर्फ उनको बता रहा हूँ जो सिर्फ मेल हैं, और फीमेल के अलग होगी शायद, मुझे क्लियर पता नहीं। तो कुल मिला के अगर ओबीसी की बात करें तो ओबीसी के इसमें 17 कैंडिडेट सिलेक्ट हैं और जनरल के 16 सिलेक्ट हैं, और बाकी शायद 6 एससी के हैं। तो मैं ये बताना चाहता था कि वैकेंसी उनकी 10 थी तो 17 सेलेक्ट हैं। मान लीजिए पीएच और 10 निकाल दिए तब भी 12 होते हैं, तो 10 पे 12 से टोटल मतलब कहीं ना कहीं उनको आरक्षण मिला है। तो यहाँ खुद ही एक हाई कोर्ट पता नहीं कौन सा अपना रवैया अपनाया है, कुछ समझ तो आता नहीं है। तो आप ये देख ही चुके होंगे, जिससे शायद आपको कुछ मदद मिले जो बच्चे रेट डाल रहे हैं। तो यही न्यूज़ थी आज की, तो मैंने सोचा लाओ बता देता हूँ आपको। और इसका जो पिछली बार तो टाइपिंग आपकी 20 दिन के अंदर हो गई थी, 25 दिन के अंदर रिजल्ट आने के बाद। पर इस बार देखिए कितने दिन लगते हैं, रिट भी पड़ी हैं, कुल मिला के 7 रिट पड़ चुकी हैं। और ये परसों तक ये 5 थी, आज 7 हो गई हैं। तो यही जानकारी आपको देनी थी। अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में आके पूछ सकते हैं। थैंक यू। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।